वेलकम टू माय चैनल। स्नैक्स नेम, सांपों के नाम। ये है कोबरा। कोबरा को हिंदी में कोबरा कहते हैं। ये है एनाकोंडा। एनाकोंडा को हिंदी में एनाकोंडा कहते हैं। ये है रैट स्नैक। रैट स्नैक को हिंदी में धामिन कहते हैं। ये है करेट। करेट को हिंदी में करेट कहते हैं। ये है वाइपर। वाइपर को हिंदी में वाइपर कहते हैं। ये है सैंड बोआ। सैंड बोआ को हिंदी में सैंड बोआ कहते हैं। ये है पैथन। पैथन को हिंदी में पैथन कहते हैं। ये है किंग कोबरा। किंग कोबरा को हिंदी में किंग कोबरा कहते हैं। ये है सी स्नैक। सी स्नैक को हिंदी में समुद्री सांप कहते हैं। ये है ग्रीन वाइपर। ग्रीन वाइपर को हिंदी में ग्रीन वाइपर कहते हैं। ये है ब्लैक मोम्बा। ब्लैक मोम्बा को हिंदी में ब्लैक मोम्बा कहते हैं। ये है कॉर्न स्नैक। कॉर्न स्नैक को हिंदी में कॉर्न स्नैक कहते हैं। ये है रसल वाइपर। रसल वाइपर को रसल वाइपर कहते हैं। ये है गटर स्नैक। गटर स्नैक को हिंदी में गटर स्नैक कहते हैं। ये है ट्री पैथन। ट्री पैथन को हिंदी में ट्री पैथन कहते हैं। ये है बोआ कंस्ट्रक्शन। बोआ कंस्ट्रक्शन को हिंदी में बोआ कंस्ट्रक्शन कहते हैं। ये है हांग नोज स्नैक। हांग नोज स्नैक को हिंदी में हांग नोज स्नैक कहते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक एंड सब्सक्राइब।